إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس نے سلام اس پر کے اسرار محبت جس نے سکھلائے سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو قبائیں دیں سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دیں سلام اس پر کہ جس کا ذکر ہے سارے صحائف میں سلام اس پر ہوا مجروح جو بازار طائف میں سلام اس پر وطن کے لوگ جس کو تنگ کرتے تھے سلام اس پر کے گھر والے بھی جس سے جنگ کرتے تھے سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اس پر جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا سلام اس پر جو بھوکا رہ کے اوروں کو کھلاتا تھا سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتا تھا سلام اس پر جو فرش خواب پر جاروں میں سوتا تھا سلام اس پر کہ جس نے زندگی کا راز سمجھایا سلام اس پر کہ جو خود بدر کے میدان میں آیا سلام اس پر کہ جو دنیا کے لیے رحمت ہی رحمت تھا سلام اس پر کہ جس کی ذات فخر آدمیت ہے صلوات اللہ وسلامہ علیہ. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا مطالعہ کرنے والوں کو معلوم ہے کہ اس دور میں جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان فرمایا تھا اور لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی توحید کی طرف بلایا تھا تو آپ کے گھر والوں نے، آپ کے قرابت داروں نے، آپ کے ہم وطنوں نے آپ کی سخت ترین مخالفت کی تھی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس دور کے مخالفین کا نظریہ یہ تھا کہ یہ سچے ہیں، صادق و امین ہیں، امانت دار ہیں، اور ذاتی اور اخلاقی طور پر ان کے اندر کوئی کمی نہیں ہے. مخالفت اس اعتبار سے تھی کہ آپ نے ان کے بتوں کی پرستش کی مخالفت کی، مورتی پوجا کی مخالفت کی، اور ایک اللہ کی توحید کی طرف بلایا. مخالفین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مجنوں کہا کہ یہ مجنوں ہے، اور قرآن کریم نے ان کے اس قول کو کئی جگہ بیان کیا ہے. ایک جگہ فرمایا گیا وقالوا یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون، اور انہوں نے کہا کہ اے وہ شخص
जिस पर ये किताब, ये जिक्र, ये नसीहत नाजिल की गई है, तू तो मजनू है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजनू कहा। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया, वयकुलूना इन्नहू लमजनून, और वो कहते हैं कि ये शख्स मजनू है। मा अंत बिनिअमत रब्बिक बिमजनून, इन आयात से ये बात मालूम होती है कि मुशरिकीन मक्का और आपके सख्त तरीन मुखालिफीन आप पर ये तोहमत लगाते थे कि आप मजनून हैं। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उन लोगों ने कहा कि तुम तो जादूगर हो, सहर ज़दा हो, और कुरान करीम ने उनके इस कौल को जिक्र किया है। वाजिबू अंजाहु मुंदिरुम मिनहुम वकालल काफिरून हादा साहिरुन कद्दाब, और उन लोगों को ताज्जुब है कि उनके पास उन्हीं में से एक डराने वाला आया है, और काफिरों ने कहा ये सख्त झूठा और जादूगर है। इस आयत से पता चला कि ये लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आवाम के दरमियान झूठा भी कहते थे और जादूगर भी कहते थे। वकालत ज़ालिमून इन तत्तबिऊन इल्ला रजुलन मसहूरा, और ज़ालिमों ने कहा कि तुम तो महज एक सहरज़दा इंसान की पैरवी करते हो। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और आपके साथियों का मजाक उड़ाते थे, हंसते थे और तकब्बुर करते थे, आँखों से इशारे करते थे और हूटिंग करते थे, जिसे कुरान करीम ने इन अल्फाज के साथ बयान किया है, इन्नल्लज़ीन अजरमू कानू मिनल्लज़ीन आमनू यदहकून वइज़ा मर्रू बिहिम यतगामज़ून वइज़न क़लबू इला अहलिहिम क़लबू फ़कीहीन। बिलाशुबा मुजरिम लोग ईमान वालों पर हंसा करते थे, और जब वो उनके पास से गुजरते थे तो आपस में आँखों से इशारे करते थे, और जब अपने अहल वयाल के पास लौटते तो दिल लगी करते थे। तो ये सूरत हाल थी मक्के मुकर्रमा में उस दौर में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद की दावत का काम शुरू किया था। तो इन लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजनू कहा, जादूगर कहा नऊज़ु बिल्लाह, और आपको सहरज़दा कहा, इसी तरह मजनून कहा, और हंसना मजाक उड़ाना और आपके पीछे पीछे चलकर आप पर होटिंग करना, ये सब इन लोगों का काम रहा करता था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ ऐसी कोई बात उन मुखालिफीन ने नहीं कही जिससे पता चलता हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस में कोई अख़लाक़ी कमी थी। इस तरह की कोई बात इन मुखालिफीन ने नहीं कही, और इसका एक बड़ा सबूत सही बुखारी में एक बहुत तवील हदीस है, और पहले ही बाब में है, वही के बाब में हदीस नंबर 7 है। उस हदीस को आप पढ़ेंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपके सामने खुलकर आएंगी, और बड़ी वजाहत के साथ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा सामने आती है। मक्के में अबू जहल और अबू लहब के बाद, उतबा और शैबा के बाद सबसे बड़े मुखालिफ अबू सुफियान थे। बाद में मुसलमान हो गए थे रज़ियल्लाहु अन्हु, लेकिन जब तक मुसलमान नहीं हुए थे मक्के के लोगों के सरदार थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सख्त तरीन मुखालिफ थे। ये तिजारत करते थे, एक तिजारती काफिला लेकर रोम के इलाके में गए। रोम में उस ज़माने में हिरकल की हुकूमत थी, वहाँ के बादशाह का नाम था हिरकल। हिरकल को जब मालूम हुआ कि मक्के से ताजिरों का एक काफिला आया है, तो उसने मुनासिब समझा कि इन लोगों को बुलाकर इनसे बातचीत की जाए, क्योंकि हिरकल के पास रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुरासला पहुँचा हुआ था, ख़त पहुँचा हुआ था, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिरकल को इस्लाम की दावत दी थी। तो हिरकल ने अहले मक्का को अपने पास बुलाया, पूरे काफिले को बुलाया अपने दरबार में, और उसने सवाल किया। वो अरबी नहीं जानता था और ये हजरात उसकी ज़बान नहीं जानते थे,
तो अपने और अहले मक्का के दरमियान उसने एक तर्जुमान बिठाया, ट्रांसलेटर बिठाया जो अरबी जबान जानता था। वो अपना सवाल उस तर्जुमान से कहता था, तर्जुमान इन लोगों से बात करता था, फिर इनका जवाब आता था और उसको बताते थे। तो उसने तर्जुमान बुलाया और उससे कहा कि इन लोगों से कहो, अय्युकुम अक्रबु नसबम बिहादर रजुली अल्लज़ी यज़्मु अन्नहु नबीयुन, कि तुम में जिस शख्स ने नबूवत का दावा किया है उनका सबसे ज्यादा कराबतदार करीबी रिश्तेदार कौन है, तुम में से कौन है बताओ। ताला अबू सुफियान, हजरत अबू सुफियान ने कहा, फकुल तो अना अक्रबुहुम नसबा, मैं कराबतदारी और रिश्तेदारी के एतबार से उनके सबसे ज्यादा करीबी हूं। तो हिरकल कहता है, अदनूहु मिन्नी, तुम मेरे करीब आ जाओ। वकर्रबू असहाबहु फजअलूहुम इंद ज़हरिही, और जितने तुम्हारे साथी हैं वो तुम्हारे पीठ के पीछे बैठ जाए, तुम मेरे करीब आकर बैठ जाओ। सुम्मा क़ाला ली तर्जुमानी ही, उसके बाद उसने अपने तर्जुमान से कहा कि कुल लहुम, इन लोगों से कहो, इन्नी साइलुन अन हादर रजुल, मैं इनसे उन साहब के बारे में सवाल करूंगा जिन्होंने इनके दरमियान नबूवत का दावा कर रखा है। और उसने ये भी कहा, फइन कदबनी फकदिबू, ये अबू सुफियान कहते हैं, फवल्लाहि लौलल हया मिन अन यअथरु अलैय कदिबन लकदबतु अन्हु। हिरक्ल ने कहा कि अगर ये शख्स झूठ बोलेगा तो इसके पीछे बैठने वाले साथी इसे टोक देंगे। ये बात भी हिरकल ने कही। तो अबू सुफियान कहते हैं कि मुझे गैरत आए झूठ बोलते हुए, अल्लाह अकबर, मुझे गैरत आए झूठ बोलते हुए कि कहीं ऐसा ना हो कि लोग मुझको टोक दें, वरना तो मैं झूठ बोलता और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में गलत बयानी करता। فمكان اولا ما سالني عنه ان قال كيف نسبه فيكم, जो पहला सवाल हिरकल ने किया हजरत अबू सुफियान से, पहला सवाल था, ये बात ज़हन में रहनी चाहिए कि हजरत अबू सुफियान उस वक्त मुशरिकीन मक्का के सरदार थे और मुसलमान नहीं थे, सख्त तरीन दुश्मन थे। पहला सवाल किया कि तुम में उस शख्स का खानदान कैसा है, हसब व नसब के एतबार से वो कैसे हैं तुम में। फकुल्तुहु अफीना दू नसबिन, अबू सुफियान कहते हैं कि मैंने कहा वो आला खानदान के फर्द हैं, वो आला खानदान के फर्द हैं। उसके बाद हिरकल ने पूछा, ताला हादल कौल मिनकुम अहदुन कत्त कबलहू, तुम में से जिस शख्स ने नबूवत का दावा किया है क्या उनके आबाओ अजदाद में इससे पहले किसी ने नबूवत का दावा किया था, ऐसी बात कही थी। कुल्तुला, अबू सुफियान कहते हैं मैंने कहा नहीं। फिर फहल कान मिन आबाईही मिन मलकिन, हिरकल ने सवाल किया क्या उनके आबाओ अजदाद में कोई बादशाह गुजरा है। फकुल्तुला, मैंने कहा नहीं। हिरकल ने सवाल किया कि जो लोग उनका दीन कबूल कर रहे हैं वो अशराफ में से हैं, ताकतवर लोग हैं, खानदान आला खानदान के लोग हैं या कमजोर लोग हैं, कमजोर तबके के कौन लोग हैं जो उसके दीन को कबूल कर रहे हैं। फकुल तुबल दुआफाउहुम, अबू सुफियान कहते हैं कि मैंने कहा कि कमजोर लोगों ने उनका दीन कबूल कर लिया है। आला अयजीदूना अम यनकुसून, क्या उनमें इजाफा हो रहा है या वो घट रहे हैं, कम हो रहे हैं। कहता है कि फकुल तो बल यजीदून, नहीं उनमें इजाफा हो रहा है। आला फहल यर्तद्दु अहदुम मिनहुम सख्तन लिदीनिही बादा यदखुल फी, हिरकल ने सवाल किया कि जो लोग उनके दीन को कबूल कर लेते हैं, उनके दीन में दाखिल हो जाते हैं, क्या उनमें से कोई उस दीन से वापस हुआ है, मुर्तद हुआ है या नहीं। तो अबू सुफियान जवाब देते हैं
कि नहीं, कुलतुला कहते मैंने कहा कि नहीं। फहल कुंतुम तत्तहिमूनहु बिलकज़िब तबला अन यकूल मा क़ाल। बड़ा अहम सवाल है। हिरक्ल ने कहा कि नबूवत का दावा करने से पहले उन साहब ने कभी झूठ बोला है? क्या उन्होंने झूठ बोला है नबूवत का दावा करने से पहले? कुलतुला, अबू सुफियान कहते हैं नहीं, कभी झूठ नहीं बोला। और एक बात और उसने जोड़ दी कि हमारे और उनके दरमियान एक मुआहदा हुआ है, अब मालूम नहीं कि वो उस मुआहदे की पासदारी कब तक करते हैं और कितनी करते हैं। कहते हैं कि मैंने ये जुमला उसने शामिल कर दिया अपनी गुफ्तगू में, बस इतना ही मैं कह सका हूं, नहीं तो जवाब में कहा कि उन्होंने कभी झूठ नहीं बोला। आला फहल कातल तुम, क्या तुम्हारे और उनके दरमियान कभी जंग हुई है? अबू सुफियान कहते हैं कुल तो नाम, मैंने कहा हाँ। आला फकीफा किताबुकुम इया, तो जंग के बारे में क्या रहा, किस तरह की जंग रही है, तुम कामयाब हुए हो कि वो कामयाब हुए हैं? तो अबू सुफियान कहते हैं कुल तो अल हर्ब बैनना व बैनहु सिजालुन यनालु मिन्ना व ननालु मिन। मैंने कहा कि जंग डोल की तरह होती है, कभी वो हमसे जीत लेते हैं और कभी हम उनसे जीत लेते हैं। काला माबा या अमरुकुम, बहुत अहम सवाल है। हिरक्ल ने सवाल किया वो तुमसे क्या कहते हैं, तुम्हें क्या हुक्म करते हैं, किस बात की तरफ तुम्हें बुला रहे हैं? बड़ी ईमानदारी से हजरत अबू सुफियान ने जवाब दिया कुल तो, मैंने कहा। यकूल, वो हमसे कहते हैं ओ उबुदुल्लाह वहदा वला तुशरिकू बिही शैया, एक अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक न ठहराओ। वतरुकू मा यकूल आबाउकुम, और जो तुम्हारे बाप दादा का दीन है उसे छोड़ दो। वया मुरुना बिस्सला, वो हमें नमाज पढ़ने का हुक्म करते हैं। वह सिद्की, सच बोलने का हुक्म करते हैं। वह लफाफ, परहेजगारी का हुक्म करते हैं। वह सिला, और सिला रहमी का हुक्म करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को अबू सुफियान ने बयान किया। ये कौन बयान कर रहा है, जो सख्तरीन मुखालिफ है, दुश्मन अव्वल है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सख्तरीन मुखालिफ, वो ये बयान करता है हिरक्ल के दरबार में कि ओ अब्दुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैया, वो हमें हुक्म देते हैं कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत न की जाए, उसके साथ किसी को शरीक न ठहराया जाए। वतरुकू मा यकूल आबाउकुम, और जो तुम्हारे बाप दादा जिस दीन पर हैं उसे छोड़ दो। वयअमुरुना बिस्सला, और वो हमें नमाज पढ़ने का हुक्म करते हैं। वस्सिदकी, सच्चाई, रास्तबाजी और सच्चाई के रास्ते पर कायम रहने का हुक्म करते हैं। वलाफाफ, परहेजगारी का हुक्म करते हैं। वस्सिला, और सिला रहमी का, यानी खूनी रिश्तेदारों के हुकूक अदा करने का हुक्म करते हैं। हिरक ले ये सब बातें सुन ली और उसने कहा ये सब सच कह रहे हो, तो वो अनकरीब वो इस जगह का मालिक होगा जो कुछ तुमने बयान किया है। अगर ये बिल्कुल सच है तो वो अनकरीब इस जगह का मालिक होगा जहां आज मैं बैठा हूं, जहां आज मैं मौजूद हूं, वो इस जगह का मालिक होगा अनकरीब। और मुझे मालूम था कि एक नबी आने वाला है, लेकिन ये मालूम नहीं था कि वो तुम्हारे दरमियान आएगा। अगर मैं उसके पास होता तो उसके पांव धोता। अल्लाह अकबर, ये कौन कह रहा है? ईसाई बादशाह हिरक्ल, जिसके पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत का मुरासला भेजा था, जिसने अपनी किताबों को पढ़ा हुआ था, आखिरी नबी का के बारे में जानता था कि एक नबी आने वाले हैं, लेकिन ये मालूम नहीं था कि वो मक्के में आएंगे, कुरैश के लोगों में आएंगे। तो वो कहता है कि अगर मैं उनके पास होता तो उनके पैर धोता। फिर हिरक्ल ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो खत मंगवाया जो दिहिया कल्बी के जरिए हाकिम बसरा के पास भेजा गया था, और उसने हिरक्ल के पास भेज दिया था। खत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खत जो हिरक्ल के नाम आपने लिखा था।
इब्तदा कैसे की है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मिन मुहम्मदिन अब्दिल्लाह व रसूलिह इला हिरक्ल अज़ीम रूम सलामुन अला मन इत्तबअल हुदा अम्मा बाद, अदऊका बिदियायतिल इस्लाम अस्लिम तस्लम युतिकल्लाहु अजरका मर्रतैन फइन तवल्लैत फइन अलैका इस्मल यरीसीयीन वया अहलल किताब तआलौ इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुद इल्लल्लाह वला मुशरिक बिही शैया वला यत्तखिज़ बअदुना बअदन अरबाबन मिन दूनिल्लाह फइन तवल्लौ फकूलु अशहदू बिअन्ना मुस्लिमून। ये खत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जो हिरकल के नाम आपने भेजा था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इससे क्या साबित होता है कि खत लिखने से पहले बिस्मिल्लाह लिखनी चाहिए, पूरी बिस्मिल्लाह। कोई आदत 786 92 फलां फलां कुछ नहीं लिखना है, ये सब बिदअत और खुराफात में से है। सुन्नत क्या है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर मुस्लिम हाकिम को खत लिख रहे हैं और उसकी इब्तदा फरमा रहे हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और निहायत रहीम है। मिन मुहम्मदिन अब्दिल्लाह व रसूली, मुहम्मद जो अल्लाह के बंदे और रसूल हैं उनकी तरफ से, इला हिरक्ल अज़ीम रूम, रूम के बादशाह हिरक्ल की तरफ, सलामुन अला मन इत्तबअल हुदा, सलाम हो उन पर जो हिदायत पा चुके हैं। अम्मा बाद, अदऊका बिदियायतिल इस्लाम अस्लिम तस्लम, मैं आपको इस्लाम की के कबूल करने की दावत देता हूँ, आप इस्लाम कबूल कर लीजिए। युतिकल्लाहु अजरका मर्रतैन, अल्लाह ताला आपको दुगना अजर देगा और सलामती नसीब फरमाएगा, दीन और दुनिया की सलामती आपको पहुँचेगी। अगर आपको और आप मेरी दावत को कबूल नहीं करेंगे तो आपकी रियाया का गुनाह भी आपके जिम्मे होगा। और अल्लाह ताला का फरमान है कि अहले किताब, आओ उस बात की तरफ, उस कलमे की तरफ जो तुम्हारे और हमारे दरमियान बराबर है, एक है, कि हम अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराएं, सिर्फ अल्लाह की इबादत करें और उसके अलावा किसी को रब न बनाएं। अगर इनकार करते हो अल्लाह की तौहीद से तो मुसलमानों तुम ये बात कह दो कि हम तो ताबेदारों में से हैं। ये खत जब पढ़कर सुनाया तो उसके दरबार में एक शोर हुआ और उसके बाद ये अहले मक्का का काफिला वहाँ से निकला। अबू सुफियान ने कहा कि मुझे हैरत हो रही है कि अगर यही सूरत हाल रही तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोम पर भी हाकिम हो जाएंगे, रोम भी उनके ज़ेरे असर आ जाएगा, उनके कब्ज़े में आ जाएगा और एक वक्त वो आएगा कि हमें भी इस्लाम कबूल करना पड़ेगा। इसी रिवायत में हज़रत अबू सुफियान के अल्फाज हैं। तो मेरे भाइयों, अबू सुफियान जो सख्त तरीन मुखालिफ थे, उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हिरकल के दरबार में जो गवाही दी है, जो सच्चाई बयान की है, जो हकीकत बयान की है, उसे आज के गैर मुस्लिमों तक पहुँचाना चाहिए। आज जो गैर मुस्लिम हैं, जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं जानते हैं, आपके बारे में मालूमात नहीं रखते हैं, उन तक उस दौर के मुशरिकीन के ख्यालात और अफकारात जो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बयान किए हैं, उन्हें पहुंचाना चाहिए। लेकिन अफसोस की बात तो ये है कि हम खुद अपने नबी के हालात से वाकिफ नहीं, हम खुद अपने नबी की हयात तैयबा से वाकिफ नहीं, हम खुद अपने नबी की हिदायत और तालीमात से वाकिफ नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का छोड़ा है, सख्तरीन हालात थे, सख्तरीन हालात थे, और वो रात बहुत ख़तरनाक रात थी जिस रात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीना के लिए निकले हैं।
आपके घर को चारों तरफ से घेरा हुआ था और बिल्कुल प्लानिंग थी पूरे तौर पर कि आज रात को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दिया जाएगा। इन हालात में भी इन मक्के वालों की अमानतें आपके पास थी। ये बहुत अहम पॉइंट है कि सख्त तरीन दुश्मन हैं, कत्ल करने के दर पे हैं, शहर से निकालने के लिए तैयार हैं कि या तो निकाल दो या मार दो। उन हालात में भी अमानतें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रखी हुई, क्योंकि वो ये जानते थे कि हम में सबसे बड़ा अमानतदार ये है, हम में सबसे बड़ा सच्चा ये है, हम में सबसे बड़ा बाखलाक ये इंसान है, हमारी अमानतें महफूज रहेंगी, इसे अगर हमने कत्ल भी कर दिया तब भी हमारी अमानतें हमें मिल जाएंगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना घर छोड़ा और घर छोड़ते हुए एक सबसे करीबी साथी को अपने साथ लिया, हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सफर का साथी बनाया और दूसरे निहायत करीबी साथी को अपने घर में छोड़ा, अपने बिस्तर पर लिटाया, हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये क्या है? हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपने बिस्तर पर लिटाया और उनसे कहा, अली तुम भी कल यहाँ से मदीने के लिए निकलना और ये फला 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 लोगों की अमानतें हैं, इनको उन तक पहुँचा देना और उसके बाद तुम भी मदीने की राह लेना। अल्लाह अकबर। ये हैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अमानतदारी की वो मिसाल कायम की है कि जिसकी मिसाल दुनिया तक नहीं मिलती, आखिर दुनिया हो जाएगी ये मिसाल आपको नहीं मिलेगी। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बिस्तर पर हजरत अली को लुटाया। तो मेरे भाइयों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के मुख्तलिफ गोशे हैं, उन मुख्तलिफ गोशों को हमें पढ़ना चाहिए, मालूमात करें, पढ़ें, मुताला करें। आज सीरत की किताबें दुनिया की बेशतर जबानों में दस्तियाब हैं, उर्दू में तो हैं, अरबी में हैं, लेकिन हिंदी में भी हैं, अंग्रेज़ी में भी हैं और इनके अलावा जो दूसरी जबानें हैं उनमें भी हैं। आज कोई उज़्र किसी के पास नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के मुख्तलिफ गोशे और आपकी पूरी हयात तैयबा महफूज है और ये हम मुसलमानों का चैलेंज है सारी दुनिया के लोगों के लिए कि दुनिया में जितने रिफॉर्मर आए हैं, दुनिया में जितने भी मजाहिब के दाई और उस मजहब की तरफ बुलाने वाले आए हैं, उनमें से किसी की मुकम्मल जिंदगी महफूज नहीं है। तहरीरी सूरत में, किताबी सूरत में किसी की जिंदगी महफूज नहीं है, अव्वल ता आखिर, पैदाइश से लेकर मौत तक। आपको मुख्तलिफ लोगों के चंद वाकयात मिल जाएंगे, हत्ता के पिछले अंबिया जो गुजरे हैं, अल्लाह के नबी, अल्लाह के रसूल जो पिछले गुजरे हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, उनके बारे में भी आपको मुकम्मल मालूमात नहीं मिलेगी। कुरान करीम ने तकरीबन 25 अंबिया का जिक्र किया, हदीस में और दीगर अंबिया का जिक्र आता है, इसराइली रिवायात में भी कुछ नबियों का जिक्र मिल जाएगा आपको, लेकिन किसी नबी की पूरी जिंदगी पैदाइश से लेकर वफात तक दस्तियाब नहीं होगी। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात ऐसी जात है कि जिनकी पूरी जिंदगी पैदाइश से लेकर वफात तक किताबों के अंदर महफूज है, कुरान करीम के की बाद आयात में महफूज है, हदीसों में महफूज है, मोतबर तारीख की किताबों में महफूज है। तो मेरे भाइयों, हम उस नबी के उम्मती हैं, ये हमारे लिए बड़े फख्र की बात है और इस पर हमें जितना फख्र करें और उस रब्बुल आलमीन के जितना शुक्र अदा करें वो कम है कि हमें अल्लाह ने उस आखिरी नबी की उम्मत में पैदा किया है। तो मेरे भाइयों, हमें अपने नबी की हयात को, ज़िंदगी को पढ़ना चाहिए। मैंने पहले भी कहा और बार बार ये बात मैं दोहराता हूँ कि जितने लोग भी मस्जिद में मौजूद हैं इस वक्त, इनमें कितने लोग ऐसे हैं कि जिनके घरों में सीरत पर मुश्तमिल
मवाद मौजूद हो, किताबें मौजूद हो। कितने लोग हैं कि जिनके घर में एक नुस्खा भी सीरत की किसी किताब का हो कि जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा लिखी हुई और वो पढ़ ली हो किसी ने, कम लोग मिलेंगे। चंद अगर हाथ उठवाए जाए तो चंद परसेंट लोगों के हाथ उठेंगे कि साहब हमारे घर में फला किताब है और हमने उसका इतना हिस्सा पढ़ लिया। लेकिन पूरी मस्जिद में जितने लोग मौजूद हैं उनका हाथ नहीं उठेगा, सारे लोगों के हाथ नहीं उठेंगे, ये मेरा दावा। और नमाज के बाद अगर ये मेरा दावा सही नहीं है तो आप सारे लोग हाथ उठाकर बता सकते हैं कि साहब हमारे घर में सीरत की किताब है। लेकिन सारे लोग, एक आदमी भी ऐसा ना हो जिसका हाथ नीचे हो। मस्जिद में कितने लोग हैं, जाहिर सारे मुसलमान तो इस मस्जिद में समा नहीं सकते, लाखों की तादाद में मुसलमान है हिंदुस्तान में। तो लाखों मुसलमानों में आप चले जाएं, लाखों के मजमे में भी अगर आप ये सवाल करें कितने लोगों के हाथ उठेंगे, तो ये हमारी हालत है। और बस हम चले हैं साहब, नबी के शहदाई हैं और नबी के फिदाई हैं, नबी के बारे में जानते कुछ नहीं है, पढ़ा कुछ नहीं है, एक किताब नबी की जिंदगी पर घर में नहीं है, नबी की एक सुन्नत पर अमल से कोई ताल्लुक नहीं है, बस नारा लगाना है। भाइयों नारे से काम नहीं चलेगा और सड़क पर उतरने से काम नहीं चलेगा, काम तो काम करने से चलेगा। वो काम ये है कि हम सीरत पढ़ें और मेरे भाइयों सारे मुसलमानों के मसाइल जितनी मुश्किलात हैं उन सब का हल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में है। सबका जवाब मिल जाएगा, हर परेशानी का हल मिल जाएगा। अल्लाह हम सबको तौफीक दे कि हम अपने नबी से सच्ची मोहब्बत करें, अपने नबी की ज़िंदगी का मुताला करें, अपने नबी की दावत को लोगों तक पहुँचाएँ, अपने नबी की पाक सीरत को غير مسلموں تک پہنچانے کے اہل بنے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق دے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه كان غفارا۔